अच्छी बात है। क्योंकि आपसे जाने के बाद वो शुरू हो जाते हैं, अंबर जी ये सवाल पूछिएगा, वो सवाल पूछिएगा। तो मैं उनसे कहती हूँ कि देखें, एक अदद चीज़ होती है जिसे हम कहते हैं ईमेल, जी आप वो काम कर लीजिए। और दूसरा जो है, आप खत लिख डालें, तो फिर आगे से जवाब मिलता है। हम खत नहीं लिख सकते और हमें ईमेल भी नहीं आता करना, तो फिर अंबर फंस जाती है, अंबर को लिखने पड़ते हैं सवाल। नहीं, अच्छी चलिए। बात है अंबर जी, यही मकसद है कार्यक्रम का बिल्कुल कि लोगों के जो सवाल हों वो रखें ताकि उन्हें अगर संभव हो तो जवाब दिया जा सके। जी बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात ये है कि जिस तरह से वो कहते हैं कि आप इतने प्यार से समझाते हैं, तो इसीलिए वो ना सिर्फ सुनते हैं बल्कि रिकॉर्डिंग करके भी रखते हैं, ताकि उसको कुछ अगर मिस कर दिया हो बाद में वो सुन सकें। जी और आज हम एक बहुत ही ज़रूरी विषय पर बात करने जा रहे हैं, हेल्दी ईटिंग। जी ये आज का विषय है। तो शुरू करते हैं कि हेल्दी ईटिंग दरअसल सीधी सादी भाषा में कहा जाए तो समझते हैं, लेकिन इसका असल मतलब क्या होता है हेल्दी ईटिंग? जी अंबर जी, देखिए, खाना तो ऐसी चीज़ है कि उसके बिना ज़िंदगी चलती नहीं है। जी तो खाना हमें है, रोज़ खाना है, दिन में 2 बार 3 बार भी खाना है। जी तो ज़ाहिर है कि हम लोग जो भी खाएँगे उसका असर हमारी हेल्थ पर, हमारे स्वास्थ्य पर पड़ता है। बिल्कुल। तो कुछ कई पिछले 150 सालों की रिसर्च से जो बातें सामने आई हैं कि किस तरह के खाने कितनी तरह के होते हैं। और यहाँ मेरा मतलब ये नहीं है कि वो व्यंजन कितनी तरह के होते हैं, कि हम इंडियन खा रहे हैं, कि हम पंजाबी खा रहे हैं, कि गुजराती खा रहे हैं या चाइनीज़ खा रहे हैं। मतलब ये है कि जो उसमें कंटेंट्स हैं, जो खाना जिस चीज़ से बना हुआ है, चाहे वो इंडियन खाना हो या चाइनीज़ हो या अंग्रेजी हो, तो उसके जो उसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं, उसमें जो डला हुआ है कि आटा डला है या सब्जी डली है या सलाद है, इस तरह की चीज़ें हैं, तो उसमें कितने तरह के चीज़ें होती हैं और हेल्थ के लिए, स्वास्थ्य के लिए क्या अच्छा है, क्या नहीं अच्छा है, क्या खाना चाहिए, क्या कम खाना चाहिए, किस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए, किस चीज़ को नहीं खाना चाहिए। तो उस बारे में आज हम लोग एक जनरल बातचीत करेंगे। ये स्पेसिफिक बातचीत नहीं है, हर आदमी, हर व्यक्ति अलग होता है। कुछ लोगों को हो सकता है कोई एलर्जी हो, तो जो मैं बताऊं कि ये स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी है, उनके लिए तो नहीं अच्छी है, क्योंकि उन्हें उस चीज़ से एलर्जी है, उन्हें तो नुकसान हो सकता है। इसी तरह से अगर कोई डिफरेंट ग्रुप है, फॉर एग्जांपल अगर किसी को डायबिटीज़ है, तो बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे मैं कहूँगा फल खूब खाइए, लेकिन मैं पहले भी कई बार कह चुका हूँ, अगर आपको डायबिटीज़ है तो मीठे फल आपके लिए बहुत अच्छे नहीं हैं। अगर प्रेग्नेंट वुमेन हैं तो उनकी अलग डिमांड्स हैं, अलग डाइट है। तो किसी की किडनी फेलियर है तो उसको अलग डाइट चाहिए, थोड़ा सा फ़र्क है। तो उनके बारे में हम आज बात नहीं करेंगे, मैं स्पेसिफाई नहीं करूँगा कि ये इसके लिए अच्छा नहीं है, ये इसके लिए अच्छा नहीं है। एक आम व्यक्ति के लिए, एक स्वस्थ व्यक्ति के लिए डाइट में क्या क्या होना चाहिए और किन चीज़ों पर जोर देना चाहिए, उसके बारे में एक जनरल बातचीत करेंगे। जी तो जो हेल्दी डाइट है, इसमें एक तरह से दूसरी चीज़ जो हो जाती है, कई लोगों का वज़न बहुत कम होता है, जी एनोरेक्सिक की कैटेगरी में आ जाते हैं कुछ जी लोग, और कुछ लोग ओवरवेट होते हैं। तो इनके बारे में जो है, एक अगर हम कहते हैं कि अ वेल बैलेंस्ड डाइट, जी जी तो वो क्या होती है? तो उसका ज़िक्र भी करेंगे अंबर जी। जी। तो हम आगे जब इंग्रेडिएंट्स की बात करेंगे कि उसके कितने तरह के उसमें चीज़ें होती हैं खाने में, तो हम वेट किन चीज़ों से बढ़ सकता है और जिनको अपना वेट कम करना है उन्हें किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो ये जो हेल्दी डाइट है, जिसे हम लोग बैलेंस डाइट कहते हैं, बैलेंस का मतलब है कि उसमें आपने एक बैलेंस बनाया हुआ है, एक अनुमान बनाया हुआ है कि हर चीज़ थोड़ी-थोड़ी होना चाहिए। मैं पहले भी कई बार कह चुका हूँ, हम लोग स्कूल में थे तो एक दोहा पढ़ा करते थे कि अति का भला न बोलना, अति की भली न चूक, अति की भली न छाँव, अति की भली न धूप। तो अति जो होती है, एक्सेस, किसी चीज़ की अच्छी नहीं होती है। एवरीथिंग इज़ गुड इन मॉडरेशन। तो वो मॉडरेशन में क्या चीज़ कितनी खानी चाहिए, उसके बारे में हम लोग जनरल बात करेंगे। तो ये जो हेल्दी बैलेंस डाइट है, ये हमारे पास काफ़ी रिसर्च है, प्रूव हो चुका है कि अगर आप एक बैलेंस डाइट खाते हैं तो आपको हार्ट डिजीज़, जो हार्ट अटैक्स हैं, वो कम होते हैं। मैं पहले हम लोग इस बारे में बात कर चुके हैं बहुत डिटेल में। आपको स्ट्रोक कम होते हैं, डायबिटीज़ आपको होने का ख़तरा कम होता है अगर आप शुरू से बैलेंस डाइट खाते हैं तो। और अगर डायबिटीज़ हो गई है तो अगेन आप डाइट पे ध्यान दें तो डायबिटीज़ के कंट्रोल पर बहुत फ़र्क पड़ता है। कैंसर्स के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं कि अगर आपकी हेल्दी बैलेंस डाइट है तो बहुत से कैंसर हैं जिनका रिस्क कम हो जाता है। और वेट तो जाहिर है कि आपका वेट काफ़ी हद तक डाइट के ऊपर डिपेंड करता है। तो डिफरेंट फूड ग्रुप्स क्या होते हैं? जो मेन 3 फूड ग्रुप्स की हम लोग बात करते हैं फूड में,
एक होते हैं कार्बोहाइड्रेट जो शुगर या स्टार्च वाली चीज़ें होती हैं, एक होते हैं फैट जो घी तेल चिकनाई वाली चीज़ें होती हैं, और एक होते हैं प्रोटीन। तो ये 3 मेन ग्रुप होते हैं। इसके अलावा डाइट में मिनरल्स यानी कि जैसे कि आयरन है, मैग्नीशियम है, जो लौह पदार्थ जो होते हैं उनका होना भी ज़रूरी है, और विटामिन ए बी सी डी ई वगैरह, और उनके डिफरेंट सब ग्रुप जो होते हैं विटामिन बी में, तो वो भी होने बहुत ज़रूरी हैं। तो ये सब चीज़ें अच्छे से सब हों तब इस डाइट को हम एक बैलेंस डाइट कहते हैं। तो एक प्रॉपर बैलेंस के लिए कि हमें हेल्थ हमारी मेंटेन रहे, हमें काफ़ी बीमारियां ना हो, उसके लिए क्या होना चाहिए एक डाइट में? तो एक ही तरह की चीज़, सिर्फ कार्बोहाइड्रेट नहीं चाहिए हमें, और प्रोटीन सब लोग कहते हैं बहुत अच्छा होता है, लेकिन सिर्फ प्रोटीन नहीं चाहिए। फैट के बारे में आमतौर पर जनरली लोग कहते हैं, काफ़ी हद तक सही भी है, कि फ़ैट अच्छा नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा फैट अच्छा नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपकी डाइट फैट के बिना होनी चाहिए, बिना फैट के भी आपकी डाइट होगी तो वो भी हेल्दी नहीं है। तो वही बैलेंस की बात है। तो हमारी डाइट में क्या होना चाहिए इन सबको बैलेंस करने के लिए? स्टार्ची फूड जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, जैसे ब्रेड है या रोटी चपाती वगैरह, राइस है चावल, पोटैटोस आलू, और जो ब्रेड की तरह ही की दूसरी चीज़ें जो सीरियल से बनी हुई यानी कि पास्ता वगैरह लोग खाते हैं, तो वो होना चाहिए। फ्रूट्स और वेजिटेबल्स होने चाहिए, और मिल्क या दूध से बनी जो दूसरे डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, दही है, ये होनी चाहिए, और प्रोटीन होना चाहिए। तो प्रोटीन मेनली हम लोग जानते हैं कि मीट में होता है, फिश में होता है, मछली में, अंडे में होता है, और जो लोग ये नहीं खाते हैं तो मिल्क प्रोडक्ट्स में भी होता है प्रोटीन, या नट्स में होता है जो हम लोग काजू या बादाम मूंगफली वगैरह खाते हैं, बीन्स में होता है, या पल्सेस में, दालों में बहुत होता है। तो जो वेजिटेरियन लोग हैं वो ये चीज़ें प्रोटीन के लिए खा सकते हैं। इसके अलावा एक तरह का और खाना है जो जिसे हम फैटी और शुगरी फूड कह देते हैं। फैटी और शुगरी फूड वो है कि जिसमें बहुत ज़्यादा शुगर है, जैसे जो सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं या फ्रूट जूसेस हैं, बहुत ज़्यादा पीना, या फैटी फूड है जो बिल्कुल ही घी से बने हुए हैं, उसमें शराब हो रहे हैं, तले हुए हैं, तो उनको तो बहुत ही कम होना चाहिए। और इसके अलावा एक चीज़ हमें और चाहिए, वो है फाइबर। तो रेशा जो होता है तो वो खाने में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसके बिना हाथों का, हम लोगों ने जब पहले कैंसर की बात की थी, बड़े आंत के कैंसर की, लार्ज इंटेस्टाइन की, तो हमने बात की थी कि फाइबर बहुत ज़रूरी है डाइट में, और ऑफ कोर्स फ्लूइड, तो पानी भी ज़रूरी है। तो बैलेंस डाइट में ये सब कुछ होना चाहिए। तो बैलेंस डाइट से, एक हेल्दी डाइट से क्या फ़ायदा होगा हमें अगर हम खाएंगे? तो हमें हार्ट डिजीज़, मैंने बताया पहले, मैं फिर दोहराना चाहूँगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें दिल की बीमारी नहीं कम होगी, हमें स्ट्रोक जो लकवा मार जाता है, पैरालिसिस अटैक, उसकी प्रॉब्लम कम होगी, डायबिटीज़ कम होगी, हमें कुछ तरह के कैंसर कम होंगे। अगर हम बीमार हैं तो हेल्दी डाइट खाने से हम जल्दी ठीक हो सकेंगे, हमें जल्दी ताकत आएगी। वेट हमारा कंट्रोल में रहेगा, ओवर वेट अगर हम हैं तो हम वेट को कम भी कर सकते हैं बैलेंस डाइट से। और डाइट के साथ खास तौर पर वेट के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि डाइट एक हिस्सा है, दूसरा हिस्सा एक्सरसाइज भी है, कि आपकी एक्टिविटी कितनी है, आप दिन में कितना चलते फिरते हैं। तो उसके बारे में हम लोग कई बार बात कर चुके हैं कि मिनिमम 30 मिनट हफ्ते में, कम से कम 5 दिन, अगर ज़्यादा आप 6-7 दिन नहीं कर सकते तो कम से कम 5 दिन 30 से 45 मिनट तक की एक्सरसाइज जो कि हार्ड हो, जिसमें आपका थोड़ा पसीना है, आपकी दिल की धड़कन बढ़े, तो वो भी बहुत ज़रूरी है। यहाँ एक सवाल मैं आपसे करना चाहूँगी, क्योंकि कई बार हमारे पास सवाल आते हैं, क्योंकि नुस्खे वगैरह जब लोग पूछते हैं तो उनका एक सवाल ये भी होता है कि एक वेल बैलेंस डाइट वो खा रहे हैं, एक्सरसाइज भी जो है पूरी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उनका वजन जो है वो घटता नहीं है, इसकी क्या वजह हो सकती है? तो वेट कंट्रोल में डाइट और एक्सरसाइज एक है, कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जिसकी वजह से वजन बढ़ जाता है। तो अगर खास तौर पर सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे कॉमन जो है वो थायराइड की है। तो अगर आपकी थायराइड ग्लैंड, हमें पता है गर्दन के नीचे थायराइड ग्लैंड होती है जो थायरॉक्सिन नाम का एक हार्मोन बनाती है, जो पूरी बॉडी में कई तरह की चीज़ों को कंट्रोल करता है। तो अगर उसकी कमी है शरीर में, थायरॉक्सिन पूरा नहीं सिक्रीट हो रहा है, आपकी थायराइड अंडर एक्टिव है, ठीक से काम नहीं कर रही है, तो उसकी वजह से वेट बढ़ता है। जिन लोगों का वजन कम नहीं हो रहा है उन्हें अपने डॉक्टर से मिलकर थायराइड चेक कराना चाहिए। और उसके अलावा हम लोग कई बार समझते हैं कि हम हेल्दी डाइट कर रहे हैं, या हम समझते हैं कि हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है वो पूरी ना हो।
तो ओबेसिटी के ऊपर हमें याद होगा हम लोग एक पूरा जी। प्रोग्राम ओवरवेट के ऊपर कर चुके हैं जी पहले। जी लेकिन बहुत शॉर्ट में लो फैट डाइट, लो कैलोरी डाइट, अभी आगे हम और बात करेंगे उसके बारे में। जी एज मच एक्सरसाइज एज यू कैन सेफली डू, जितनी ज़्यादा आप एक्सरसाइज अपने आप को बिना चोट पहुंचाए सेफली कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि उससे भी कोई प्रॉब्लम हो रही तो फिर अपने डॉक्टर से मिलें, क्योंकि वो और भी कुछ बीमारियां होती हैं। हो सकता है आप कोई दवाइयाँ ऐसी ले रहे हैं जिससे आपका वजन बढ़ रहा हो और कंट्रोल में ना आ रहा हो, तो उसको भी देखा जा सकता है। जी। क्योंकि ये एक ऐसी सिचुएशन होती है आई गेस जहाँ ज़्यादातर लोग जो हैं वो एक फ्रस्ट्रेशन महसूस करने लगते हैं, जिसके चलते वो सही दिशा में जाने की बजाय वो ऊट-पटांग चीज़ें अपनाना शुरू कर देते हैं डॉक्टरी परामर्श के बिना, जो उनके लिए और ज़्यादा नुकसानदायक नुकसान हो होते सकता है। हैं। जी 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 ओके, और अब आगे बढ़ते हैं। जी। तो हेल्दी डाइट से बैलेंस डाइट में, जैसा कि मैंने कहा कि आपके पास एक एज ए जनरल रूल में वेजिटेबल्स होनी चाहिए, जी फ्रूट्स होने चाहिए, और स्टार्ची फूड यानी जो आपकी रोटी है या ब्रेड है या पास्ता है या पोटैटोस हैं, आलू हैं, ये आपकी डाइट का मेन बल्क होना चाहिए। ये जो कार्बोहाइड्रेट्स जो हम लोग बात करते हैं, स्टार्ची फूड की बात करते हैं, तो उसके अलावा थोड़ा सा डाइट आपका दूध या डेयरी प्रोडक्ट्स और से होना चाहिए और प्रोटीन से होना चाहिए। जो जिन चीज़ों में बहुत ज़्यादा फैट है, बहुत ज़्यादा शुगर है, उन्हें हमें अवॉइड करना चाहिए। फैट के लिए खास तौर पर हार्ट डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए ये कहा जाता है कि जो सैचुरेटेड फैट है, जो कि मीट से आता है या देसी घी से आता है, इस तरह का जो मिल्क से आता है, डेयरी से आता है, तो उसको हमें टोटल फैट इनटेक की अगर हम बात करें तो 10% से कम होना चाहिए। तो हमें दिन में कम से कम 5 पोर्शन, और अभी नई रिसर्च कुछ समय पहले आई है कि करीब 7 पोर्शन हमें फ्रूट या वेजिटेबल के खाने चाहिए। तो 5 अ डे या 7 अ डे की बात हम लोग करते हैं। हमें, अगर आप खाते हैं फिश, तो हफ्ते में 2 बार फिश खानी चाहिए कम से कम, अगर ज़्यादा नहीं तो। और ये ऑयली फिश अच्छी होती है। ऑयली फिश का ये मतलब नहीं है कि फ्राइड फिश, या फिश तो कम ऑयल वाली हो, उसे हम ठीक है तल लें तेल में, उससे मतलब नहीं है। ऑयली फिश होती है, जैसे सैल्मन है, मैकरल है, और इन कहने को तो इनमें फैट काफ़ी होता है, लेकिन वो ऑयल काफ़ी अच्छा ऑयल होता है जो हमें फ़ायदा करता है। हमें रोज़ाना होल ग्रेन्स यानी कि दाने, वो जो जिनको बारीक पीसा नहीं गया है, वो खाने चाहिए। हमें नट्स खाने चाहिए। हमें अपने सॉल्ट का इंटेक 6 ग्राम पर डे से कम खाना चाहिए हर रोज़। अल्कोहल है, हमें कहते हैं कि पहले 21 यूनिट आदमियों के लिए और 14 यूनिट लेडीज़ के लिए होता था। अब वो कहा गया है कि नहीं, 14 यूनिट ज़्यादा नहीं पीना चाहिए किसी को भी, चाहे आप आदमी हैं या औरत हैं। और बहुत ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड नहीं होना चाहिए। तो जो फैक्ट्री से बनकर पैकेट्स में आता है, रेडी मील जिसे कहते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा सॉल्ट होता है, बहुत ज़्यादा फैटी एसिड्स होते हैं। रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट जैसे वाइट ब्रेड हैं या प्रोसेस सीरियल्स हैं, जो बने हुए सीरियल्स हैं, वो कम खाने चाहिए। बहुत ज़्यादा शुगर वाली, चीनी वाली, जिनमें शुगर एडेड ड्रिंक्स नहीं पीनी चाहिए। और हाई कैलोरी स्नैक्स जो होते हैं लेकिन न्यूट्रिशनली पुअर होते हैं, जैसे कि मिठाइयाँ हैं, केक हैं, क्रिस्प्स हैं, ये सब चीज़ें हमें कम खानी चाहिए। ओके, तो बातचीत का सिलसिला हम जारी रखेंगे, और एक सवाल जो है गंभीर विषय है, लेकिन ये अल्कोहल की भी जब अभी बात हुई, पुरुषों के लिए इतना, महिलाओं के लिए इतना, अल्कोहल भी भेदभाव करता है महिलाओं पुरुष में? बॉडी अलग है, शरीर का मैकेनिज्म अलग होता है। तो पहले ये माना जाता था कि आदमियों थोड़ा सा ज़्यादा पी सकते हैं औरतों से ज़्यादा, लेकिन अभी जो नई रिसर्च आई है उसमें पता चला है कि नहीं, ऐसा नहीं है। 14 यूनिट पर वीक, एक वीक में 14 यूनिट से ज़्यादा नहीं पीना चाहिए। ओके, चलिए अभी लौट कर आते हैं, बातचीत को आगे बढ़ाएंगे और अपने श्रोताओं को याद दिला दें, आज हम अपने लाइफस्टाइल आवर में डॉक्टर साहब से बातचीत कर रहे हैं। और डॉक्टर राजीव वारफा जी, जैसा आप जानते हैं, हर सोमवार को हमारे पास स्टूडियोज में मौजूद रहते हैं। हर हफ्ते हम एक अलग विषय पर बात करते हैं, और आज हम हेल्दी ईटिंग पर बात कर रहे हैं कि हमारी सेहत के लिए किस तरह का खान पान सही है। सवाल बहुत सारे हैं, और मैं उम्मीद करती हूँ कि वक्त रहते ही सारे सवाल जो हैं हम इनसे पूछ पाएँ। आपके पास अगर कोई प्रश्न हो चलते प्रोग्राम में, तो बनाए मेहरबानी आप studio@sabrasradio.com ईमेल कर लीजिएगा, या फिर 6060 इस नंबर पर अपना टेक्स्ट मैसेज भेज सकते हैं, लेकिन 11:15 से पहले, ताकि वक्त रहते आपका प्रश्न डॉक्टर साहब के सामने रखा जा सके। थैंक यू।
जो एक आमतौर पर सवाल होता है कि रेड अनियन इज बेटर देन द नॉर्मल अनियन या रेड पोटैटोज आर बेटर, तो ब्राउन ब्रेड इज बेटर, ब्राउन पास्ता, ब्राउन ब्रेड इज बेटर। रेड अनियन तो मैंने नहीं सुना कभी, मे बी उसमें कुछ पर्टिकुलर एक आध कोई विटामिन या कुछ ज़्यादा होता हो, आई डोंट नो। ब्राउन ब्रेड इज डेफिनेटली बेटर बिकॉज रेड अनियन का तो नहीं बात करते हैं, मुझे पता नहीं है, लेकिन ब्रेड, ब्राउन ब्रेड की हम लोग आगे फाइबर आएगा तो बात आएगी उसमें। एंड फ्रूट सैलेड वगैरह का तो अभी पहले 7 से अब 10 तक पहुंच गया है न्यूज़ में। कुछ इतना खाएं, बट लोग फ्रूट वगैरह के मामले में थोड़े चोर होते हैं, इतना शायद छीलना काटना उनको अच्छा नहीं लगता, एंड काम पर हैं तो किस तरह से खाएं। बट आगे उसको स्लाइस करके रबर बैंड बांध दो ऊपर से, टाइट रहेगा आपका फ्रूट, आप एक स्लाइस निकाल के खा जाए। इंडिया का ज़माना अच्छा होता था, वो 2 पॉकेट्स वाले जो कार्डिगन्स होते थे, एक में मूंगफली डालिए छील के, दूसरे में छिलके डाल के जाए। यहाँ उन चीज़ों की कमी महसूस होती है। लाइन्स तो फ्लैश हो रही हैं, उठाऊँ या नहीं उठाऊँ? चलो रखिए, यहाँ देखते हैं कितने सवाल हैं। सवाल ये है कि रात को नींद नहीं आती है, 64 वर्ष की उम्र है, क्या किया जाए? ये जिस दिन का टॉपिक होगा उसके लिए रख लेते हैं। रेडी? और अब चलिए हम लौट कर आते हैं एक बार फिर से डॉक्टर साहब की तरफ मुड़ते हैं। डॉक्टर राजीव वाधवा जी यहाँ पर प्रोग्राम मिड मॉर्निंग शो के लाइफस्टाइल आवर में हमारे सामने मौजूद हैं और अपना कीमती समय निकाल कर आए हैं आप सब के लिए बहुत सारी जानकारी लेकर। तो चलिए डॉक्टर साहब लौट कर आ जाते हैं, हमने जहाँ बात को छोड़ा था वहीं से पिकअप करते हैं। जी अम्बा जी, तो अभी तक हम लोगों ने जितनी बात की बैलेंस डाइट के बारे में, मोस्टली की एक जनरल बात की। अब हम लोग जो डाइट के इंडिविजुअल कंपोनेंट्स हैं, उसके कितनी तरह का फूड होता है, जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं या प्रोटीन है, उनके ऊपर अलग अलग बात करते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं, जैसे शुगर्स होती हैं, ये मीठी चीज़ें होती हैं आमतौर पर। तो जो हम लोग को कैलोरीज चाहिए या एनर्जी चाहिए शरीर को चलाने के लिए, अधिकतर वो कार्बोहाइड्रेट से ही आती है। तो ये 2 तरह के मेन ग्रुप होते हैं, एक सिंपल कार्बोहाइड्रेट और एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स वो होते हैं जो स्टार्ची फूड होते हैं, जिनमें ऐसी शुगर होती है, ऐसा मीठा होता है जो धीरे धीरे शरीर में पचता है। एक तो शुगर है, सीधे सीधे चीनी है जैसे, या फ्रूट जूस है, उसमें जो शुगर्स हैं, या कोई मिठाई आपने खाई, तो वो हम जैसे ही खाते हैं विद इन कुछ मिनट में ही हमारा वो शरीर में पच जाती है और उसकी शुगर पूरे शरीर में ग्लूकोज दौड़ने लगता है। तो वो सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो ब्रेड है, रोटी है, चपाती है, पास्ता है, राइस है, चावल या आलू है, ये जो चीज़ें होती हैं ये धीरे धीरे शरीर में डाइजेस्ट होती हैं और धीरे धीरे इनका जो ग्लूकोज है, जो एनर्जी है, वो धीरे धीरे पूरे शरीर में फैलती है। तो हमें चाहिए वो जो धीरे जाए, क्योंकि अगर हम ऐसी चीज़ खाते हैं जिसमें सिंपल कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है, तो वो जल्दी से डाइजेस्ट होकर शरीर में बहुत तेज़ी से शुगर फैलती है और फिर शुगर का लेवल काफ़ी हाई हो जाता है, लेकिन थोड़ी ही देर में वो फिर ख़त्म भी हो जाता है, तो हमें फिर भूख लगने लगती है, तो हमें फिर और खाना पड़ता है, तो उसमें ओवर ईटिंग का चांस रहता है। तो अगर ऐसी चीज़ है जो स्लो पच रही है, धीरे धीरे एनर्जी रिलीज़ कर रही है, तो उससे हमें एक तो फुलनेस का एहसास होता है, हमें लगता है कि भूख नहीं लग रही है, अभी हमें शरीर को खाना और नहीं चाहिए, और दूसरे वही चीज़ देर तक चलती है। तो सुबह आपने नोट किया होगा, अगर आप वाइट ब्रेड ब्रेकफास्ट में या बिस्किट खाकर आ जाएं तो 10-11 बजे आपको फिर भूख लगने लगती है नाश्ते में, अगर आपने इस तरह की चीज़ खाई है तो। वही अगर आप सीरियल खाते हैं, जैसे वीटाबिक्स है या ब्राउन फ्लेक्स है, इस तरह की चीज़ें जो मे बी टेस्ट में उतनी अच्छी नहीं हो शायद, लेकिन वो अगर आप खाते हैं तो हमें देर तक फुलनेस होती है।
वो इसलिए कि वो शुगर धीरे धीरे रिलीज होती है बॉडी में, बजाय एकदम से होने के। पिछले कई सालों में हर थोड़े दिनों पर, हर कुछ महीनों में, साल में कोई ना कोई एक नई रिसर्च आती है और फिर पता लगता है कि शुगर का जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं इसका टोटल इंटेक इतने % होना चाहिए, उतने % होना चाहिए, और ये रोज़ बदलती रहती है रिसर्च। लेकिन आम तौर पर अगर एक जनरल बात करें तो हमारे शरीर की जितनी कैलोरीज हैं, जितना हमें एनर्जी चाहिए, आमतौर पर ये कहा जाता है कि ये उसका 1/3 कार्बोहाइड्रेट से मिलना चाहिए, 1/3 हिस्सा। और उसमें भी मोस्टली हमें जो ये स्टार्ची कार्बोहाइड्रेट है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, हायर फाइबर वाले जो हैं, जैसे होल मील ब्रेड है, होल मील सीरियल्स हैं। तो सीरियल भी वो नहीं जो बहुत रिफाइंड, हम लोग सुबह जो नाश्ते में सीरियल खाते हैं तो जो बच्चों को पसंद आते हैं आमतौर, जिसमें खूब चॉकलेट है या ऊपर से खूब शुगर डली हुई है या हनी डली हुई है, और इस तरह की जो बहुत टेस्टी वाले होते हैं, वो शायद हेल्थ के लिए उतने अच्छे नहीं हैं। लेकिन जो टेस्ट में शायद उतने अच्छे ना होते हैं, ब्राउन फ्लेक्स और बीटा बेक्स को 2 तरह के सीरियल हैं जो सबसे अच्छे माने जाते हैं। इनमें सबसे कम सॉल्ट भी होता है और सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, तो वो हमें खाने चाहिए। या ब्राउन राइस है, बजाय इसके कि हम अच्छा बासमती राइस खाएं, तो उसमें भी ये कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स, कॉम्प्लेक्स स्टार्च ज़्यादा होते हैं, वो धीरे धीरे होते हैं। ओके, तो यहाँ एक सवाल मैं क्षमा चाहती हूँ इसे आपसे यहाँ करना चाहूँगी। अब जैसे हम लोग बैक होम जो है हमारे नाश्ते वगैरह जो होते हैं काफ़ी हैवी होते हैं, काफ़ी रिच होते हैं। प्लेन पराठे हो गए या भरमा पराठे हुए, कभी पूरी हो गई, कभी उपमा एंड इडली वगैरह। जहाँ से मैं आती हूँ वहाँ तो इडली डोसा जो है ये नाश्ते में हो ही जाती हैं ये चीज़ें, उपमा वगैरह, दैट्स अ डेली रूटीन। या फिर कई बार राइस डिशेस भी जो हैं सुबह सवेरे जो है हम लोग बना कर ले जाते हैं लंच के लिए। तो इन चीज़ों में से कितनी चीज़ें हमारे लिए जो है हमें कट डाउन करनी चाहिए इनमें से, और इसको कुछ इसके हम बारे में इंडिविजुअल डिशेस पे तो ना जाएं आज तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं, लेकिन फिर भी बात करें कि इडली जैसे है, हाँ। इडली शुगर में तो हाई है क्योंकि ये चावल से या और कोई भी सीरियल आपने बनाया है उसके आटे से बनती है, तो इसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है। लेकिन फिर भी ये पराठे से तो बहुत बेहतर है क्योंकि पराठे में भी आटा है गेहूं का, लेकिन उसको आपने घी में तला है, इसमें आपने घी में तला है। इडली आमतौर पर अगर आपने और उसमें कुछ नहीं डाला है तो उसको स्टीम है, तो इसमें एटलीस्ट फैट कम है। तो कार्बोहाइड्रेट फिर भी पराठे और इडली में कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं है क्योंकि दोनों में उतना ही है। बल्कि अगर आपने पराठा जो है ब्राउन फ्लावर से बनाया है, जो आपने उसको बहुत छाना नहीं है, इंडिया में जैसे छानते हैं और चोकर निकाल देते हैं, यहाँ पे ब्राउन या मीडियम या वाइट फ्लावर मिलता है फाइन वाला। तो अगर हम मीडियम या ब्राउन वाला आटे की बनाते हैं और फिर उसमें हमने घी बहुत ज़्यादा नहीं डाला, तो आई थिंक वो बेटर है बजाय इसके कि चावल के आटे से बनी हुई अगर इडली है, क्योंकि वो चावल बहुत तेज़ शुगर रिलीज करेगा। उसे हम लोग ग्लाइसीमिक इंडेक्स कहते हैं। ग्लाइसीमिक इंडेक्स ये होता है कि ब्लड शुगर लेवल जो है आपका, कितनी शुगर आपके ब्लड में जल्दी से रिलीज होती है। तो जिन फूड्स का, जिन खानों का ग्लाइसीमिक इंडेक्स लो होता है वो बेटर होते हैं, उससे ज़्यादा फुलनेस रहती है, एनर्जी धीरे धीरे आती है। तो ये जो सीरियल्स हैं या होल मील चीज़ें हैं जो पूरे, जिसमें आटा है, जैसे गेहूं है फॉर एग्जांपल, तो होल मील हम उसको तब कहेंगे कि गेहूं हमने पीसा और जो भी चीज़ हम बना रहे हैं, भले ही वो आटा भी है, उसमें वो पूरा डल गया है, उसको हमने छाना नहीं है, उसमें जो ब्राउन जो उसकी स्टफ है वो निकाला नहीं है हमने। तो इसलिए ब्राउन ब्रेड बेटर है। होल मील ब्रेड जो है वो उससे भी ज़्यादा बेटर है क्योंकि उसमें रेशा फाइबर काफ़ी है और उसका ग्लाइसीमिक इंडेक्स कम है बजाय वाइट ब्रेड के। तो ये अलग बात है कि बहुत लोगों को ब्राउन ब्रेड का या होल मील ब्रेड का टेस्ट उतना अच्छा नहीं है, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन स्वास्थ्य के लिए ब्राउन ब्रेड बेटर है और उससे भी बेटर है होल मील ब्रेड। तो ये कार्बोहाइड्रेट की बात है। कार्बोहाइड्रेट इसके अलावा हमको मिलते हैं फ्रूट्स से, कुछ हद तक वेजिटेबल से भी। हम लोग पहले 5 a डे की बात करते थे, बहुत कॉमन था। अब 7 a डे और अभी 10 a डे की भी बात हो रही है। तो ये 7 a डे 5 a डे क्या है? ये 7 पोर्शन फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के हमें खाने चाहिए। इनमें क्या होता है कि एक तो लॉट ऑफ फाइबर होता है, इसमें फाइबर बहुत है, रेशा बहुत होता है। रेशे से हमारी जो आंतें हैं, बॉवल्स हैं, वो आसानी से घूमती हैं, उनका मूवमेंट ठीक रहता है, तो कॉन्स्टिपेशन नहीं होता है। डायवर्टिकुलर डिजीज़ एक बीमारी होती है जो बहुत लोग कॉन्स्टिपेटेड होते हैं, उन्हें हो जाती है, वो कम होती है। बॉवल्स के, बड़ी आंत के कैंसर कम होते हैं अगर आप फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ज़्यादा खाते हैं, तो फाइबर ज़्यादा खाते हैं। फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में इसके अलावा विटामिन भी काफ़ी होते हैं। इनमें मिनरल्स होते हैं जो आयरन है, मैग्नीशियम है, इस तरह की चीज़ें, वो हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है।
फैट इनमें नेचुरली बहुत कम होता है या कुछ में ना के बराबर होता है, जाहिर है। और आपको ये भी चूँकि फाइबर ज़्यादा है तो वो आपको फुलनेस की भी फीलिंग देते हैं, तो आप खा लेते हैं तो आपको लगता है कि हाँ पेट भर गया है। सलाद आपने खूब सारा खा लिया तो कैलोरी तो बहुत ज़्यादा नहीं गई, एनर्जी नहीं गई आपके अंदर, लेकिन आपको लगता है कि पेट भर गया है तो आप फिर कम खाते हैं अगला खाना। तो ख़ास तौर पे अगर आप वज़न कम करने की बात करते हैं तो ये एक पोर्शन क्या है जो हम कहते हैं 7 पोर्शन या 10 पोर्शन या 5 पोर्शन। एवरेज पोर्शन करीब एक मुट्ठी भर या करीब 80 ग्राम वज़न के हिसाब से चले तो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं तो उसे हम एक पोर्शन कह देते हैं, अबाउट 80 ग्राम या एक हैंडफुल, एक मुट्ठी भर। फ्रूट्स में ख़ास तौर पे हम कह देते हैं कि जो एक बड़ा फ्रूट है जैसे कि एप्पल है या सेब है, नाशपाती है, पेयर है, बनाना है, ऑरेंज है, या मेलन की एक बड़ी स्लाइस है, पाइनएप्पल की एक बड़ी स्लाइस है, तो वो एक पोर्शन हो गया। अगर छोटे फल हैं जैसे प्लम्स हैं, आलू बुखारे हैं, कीवी है, छोटे वाले संतरे हैं, सेक्सुमास और क्लेमेंटाइन जिसे कहते हैं, तो वो 2 हों तो वो एक पोर्शन माना जाएगा। अगर बहुत छोटे वाले फ्रूट जैसे ग्रेप्स हैं, स्ट्रॉबेरीज हैं, रास्पबेरी हैं, चेरीज हैं, तो 1 कप को एक पोर्शन मान लेते हैं हम लोग। अगर आप फ्रूट सैलेड खा रहे हैं या कैंड फ्रूट खा रहे हैं तो एक उसके जो 2 लार्ज टेबल स्पून, 2 कड़छी, वो एक पोर्शन हो गया। अगर आप ड्राई फ्रूट ले रहे हैं तो 1 चम्मच ड्राई फ्रूट एक पोर्शन के बराबर हो गया। फ्रूट जूस अगर आप पी रहे हैं तो फ्रेश फ्रूट जूस करीब 150 मिलीलीटर, एक छोटा गिलास बल्कि कम, वो एक पोर्शन हो गया। और अगर आप फिर भी चम्मच से नाप रहे हैं तो कटी हुई सब्जी कोई भी है तो 3 बड़े चम्मच सब्जी के 3 कड़छी, वो एक पोर्शन हो गया। तो इस तरह के ये एक पोर्शन मिलाकर हमें 7 के आसपास रोज खाने चाहिए। और फ्रूट वेजिटेबल में कहना चाहिए कि अलग अलग तरह खाएं, रोज बदलें, क्योंकि वैरायटी होती है। एक ही चीज़ खाकर बोरियत होने लगती है, फिर उससे मन भरने लगता है, और अलग अलग टेस्ट, अलग अलग टेक्सचर उसका होता है। आप चाहे फ्रूट और वेजिटेबल्स फ्रोज़न खाएं, चाहे वो कैन में हो, चाहे वो फ्रेश हो या ड्राइड हो, दे ऑल काउंट। तो ऐसा नहीं है कि ये तो कैन था तो ये नेचुरल नहीं है, ये नहीं है। बल्कि कई बार बहुत से फ्रूट्स में, बहुत सी सब्जियों में जो फ्रोज़न है वो एक्चुअली बेटर होता है, क्योंकि उन्हें आमतौर पर बनते ही फ़ौरन फ्रीज कर दिया जाता है, तो उनके सारे न्यूट्रिएंट्स उसी में रहते हैं। बजाय इसके कि आप कहें कि खासतौर पर यहाँ पर नहीं लेकिन अपने देशों में, इंडिया में, हम लोग बाजार में सब्जी हफ्तों हफ्तों पड़ी रहती है और वहाँ कोई ठीक से टेम्परेचर कंट्रोल भी नहीं होता है, और फिर हम उसको खाएं, उसमें उतनी हेल्थ नहीं है जितनी फ्रोज़न में है, क्योंकि फ्रोज़न फ्रेश से होता है जी। तो अगेन हम खा रहे हैं फल और सब्जी, लेकिन उसके बाद ये नहीं है कि हम उसका सालन बना के या करी बना के, शाक बना के उसका खाएं। तो उसमें हमने जी भर के खूब सारा देसी घी डाल दिया या बटर डाल के या घी का तड़का लग रहा है उसमें, तो फिर जाहिर है कि उसकी न्यूट्रिएंट उतने उसमें हमें घी ज़्यादा हो जाएगा, ऑयल ज़्यादा हो जाएगा। उसको बहुत देर तक पकाना नहीं है, घंटों घंटों अगर आप उसे पकाएंगे तो काफ़ी हद तक उसके न्यूट्रिएंट्स ख़त्म भी हो जाते हैं जी। तो ये फ्रूट और वेजिटेबल के बारे में। चलिए ठीक है, इसको हम कंटिन्यू रखेंगे। और फ्रूट एंड वेज की जो बात चल रही है तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जैसा अभी आपने कहा कि इसको तेल वगैरह का भी ध्यान रखना होगा। तो चलिए वो लौट कर आते हैं, बात करते हैं, एक आखिरी ब्रेक है उसकी तरफ चले चलते हैं। और हमारे पास सवाल तो पहुंच रहे हैं आप लोगों के, लेकिन आज का जो विषय है ये सवाल उससे जुड़े हुए नहीं हैं, ये अलग अलग विषयों पर हैं। तो इनको जो है मैं डॉक्टर साहब को फॉरवर्ड तो कर दूंगी, लेकिन अगर आज के विषय से अलग हटकर आपका कोई प्रश्न है तो मैं आपको बस इतना ही सजेस्ट कर सकती हूँ, ये ईमेल यहाँ स्टूडियो की बजाय आप डायरेक्ट डॉक्टर साहब को भेज दीजिए health@surplusradio.com, क्योंकि यहाँ से मैं उनको फॉरवर्ड करूँगी तो काफ़ी समय लग जाएगा, क्योंकि ईमेल्स काफ़ी ज़्यादा हैं, मगर ये अलग अलग विषयों के बारे में है। कोई अपनी उम्र के साथ कद वगैरह बताते हुए अपनी समस्या बताता है, तो कोई जो है वैसे ही समस्या बताता है जो कि बहुत खुलकर बयां नहीं की गई है। तो आपसे बस यही कह सकती हैं, इन ईमेल्स को देखते हुए आप डायरेक्ट डॉक्टर साहब को ईमेल कर दीजिए health@surplusradio.com। लेकिन अगर आज का जो विषय है हेल्दी ईटिंग, इसके बारे में अगर कोई प्रश्न है तो वो आप मुझे यहाँ स्टूडियोज में भेज सकते हैं। थैंक यू। और अब चलिए यहाँ चलते हैं पहले सवाल तो काफ़ी पहुँच रहे हैं बट डिफरेंट इशू। नहीं, अभी काफ़ी है और हमारे पास 15 मिनट होंगे।
आप होली खेलते हैं? मैंने आज तक होली नहीं खेली, दूर दूर से देखा। चलिए अब आपको लौटा कर लाते हैं इस तरफ, और एक बार फिर से हम डॉक्टर साहब की तरफ आते हैं। हमारे पास आखिरी 15 मिनट जो है उनमें ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी बटोर ली जाए, क्योंकि आपके आने के बाद ये लालच रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल जाए। तो जहाँ बात को छोड़ा है वहीं से पिकअप करते हैं। जी, तो फ्रूट और वेजिटेबल की बात की है हम लोगों ने जी। इसके साथ ही फाइबर का जिक्र पहले हमने किया। तो फाइबर जैसा कि मैंने कहा फ्रूट्स में होता है, वेजिटेबल्स में होता है, और इसके अलावा सीरियल्स में जो अनाज जिसे हम कहते हैं उसमें फाइबर काफ़ी होता है। लेकिन आमतौर पर हमारे जो कुकिंग प्रोसेसेस हैं उसमें उस सीरियल से फाइबर को निकाल, जैसे आटा है तो हम लोग वो आटा पसंद करते हैं जो बहुत फाइन हो, जिसमें कम हो। राइस हम लोग ऊपर से निकाला हुआ पसंद करते हैं, ब्राउन राइस बहुत कम खाते हैं। तो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के अलावा अगर हम सीरियल खाएं तो हमें होल मील सीरियल खाने चाहिए, जिसमें ऊपर से उनका छिलका निकाला ना गया हो। राइस है या पास्ता है, होल मील ब्रेड खा सकते हैं, होल मील पास्ता भी आजकल खूब मिलता है। तो ये अगर हम खाएंगे तो फाइबर काफ़ी मिलेगा। पल्सेस दालें जो हैं, लेंटिल्स हैं या बीन्स हैं, वो भी अगर हम छिली हुई धुली हुई जिसे हम दाल कहते हैं, तो उसमें जाहिर है कि छिलका निकाल दिया जाता है। तो वो अगर कम खाएं, और जो साबुत दालें हैं जिनमें छिलका है वो ज़्यादा खाएं, तो उसमें भी फाइबर काफ़ी होता है। फाइबर से जैसे मैंने बताया कि हम लोग खाते हैं फाइबर वाला खाना तो हमें लगता है कि फुलनेस हुई है, पेट भरा हुआ है। तो अगर हम वेट की बात कर रहे हैं, वज़न कम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर हम अगली मील कम खाते हैं या देर से खाते हैं। यहाँ एक चीज़ अगर मैं थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन अगर हो जाए कि हमारी जो हेल्दी डाइट होती है वो सिर्फ वज़न को कम करने के लिए नहीं बल्कि सेहतमंद रहने के लिए भी अच्छी है। वज़न बढ़ना, मोटापा होना तो हेल्थ खराब होने का सिर्फ एक चीज़ है। उसके अलावा हो सकता है कोई ज़्यादा मोटा ना हो, ओवरवेट ना हो, लेकिन अगर हम हेल्दी डाइट खाएंगे तो कैंसर का रिस्क कम है, हार्ट अटैक होने का रिस्क कम है, डायबिटीज़ होने का कम है, स्ट्रोक होने का रिस्क कम है। तो इनका मोटापे से तो रिलेशन है, लेकिन अगर कोई ओवरवेट नहीं है तो भी ये बहुत ज़रूरी है। जी। तो ये फाइबर की बात हुई। फाइबर के अलावा मिल्क और डेयरी फूड, जो दूध से बनी हुई और चीज़ें हैं, चीज़ है, दही है, योगर्ट है, ये बहुत ज़रूरी है डाइट में। इनसे हमें प्रोटीन मिलता है, इनसे हमें शुगर भी मिलती है, और इनसे हमें इसके अलावा फैट भी काफ़ी होता है इनमें, और हमें कैल्शियम मिलता है जो हमारे दांतों के लिए और बोन्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है। प्रोटीन जैसे कि मैंने बताया बहुत ज़रूरी है। लेकिन जो बटर है, मक्खन है या क्रीम है, उसे हम डेयरी फूड में नहीं लेते हैं, क्योंकि उसमें फैट ही फैट बचा है, बाकी सब कुछ तो निकाल दिया गया है, तो उसे हम हाई फैट फूड में लेते हैं। तो अगर हमें एनफ कैल्शियम चाहिए, हमें कम से कम 3 चीज़ें लेनी चाहिए। एक 200 मिलीलीटर करीब 1 गिलास दूध, एक छोटा पॉट योगर्ट का करीब 150 ग्राम के आसपास, और चीज़ करीब 30 ग्राम के आसपास। या अगर आप चीज़ नहीं ले रहे हैं तो दूध को डबल कर दें, बट 3 ऑफ दीज पोर्शंस हमें लेने चाहिए कैल्शियम के लिए।
जब हम ये मिल्क रिलेटेड प्रोडक्ट्स की बात करते हैं तो हमें ये ज़रूर देखना चाहिए कि उनका फैट कंटेंट कितना है, क्योंकि दूध पीना अच्छा है हेल्थ के लिए, स्वास्थ्य के लिए, पनीर या चीज़ खाना भी अच्छा है, योगर्ट भी अच्छा है, लेकिन उसमें कितना फ़ैट है ये भी बहुत ज़रूरी है। तो अगर हम दूध पी रहे हैं तो अगर हम कोशिश करें कि फुल फैट वाला जो ब्लू मिल्क होता है उसे अवॉइड करें, और ग्रीन जो हाफ मिल्क होता है, हाफ फैट मिल्क, या रेड जो उसमें बहुत कम होता है या नहीं के बराबर होता है, वो मिल्क अगर हम यूज़ करें तो वो बेटर है। चीज़ भी आप लेते हैं तो लो फैट ऑप्शंस मिलते हैं चीज़ में, योगर्ट में लो फैट ऑप्शंस मिलते हैं, तो कम फैट वाले आप खाएं। तो ये डेयरी प्रोडक्ट्स हो गए। इसके बाद आता है प्रोटीन। प्रोटीन क्या है? प्रोटीन तो बहुत ज़रूरी है शरीर के लिए। प्रोटीन सेल्स को और पूरी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए, इससे हमें एनर्जी भी मिलती है, इससे ग्रोथ बॉडी की होती है, इससे रिपेयर जो बॉडी में हर समय चलती रहती है सेल्स की वो होती है। तो दो तरह के प्रोटीन्स आमतौर पर हम कह देते हैं। एक तो वो जो एनिमल प्रोटीन है जो हमें मीट से मिलता है, कोई भी मांस हम खाएं, फिश है, अंडे हैं, या जो दूध है, मिल्क, वो भी एक एनिमल प्रोटीन है। और प्लांट सोर्स भी होते हैं प्रोटीन के, जैसे कि बीज हैं, सीड्स हम लोग खाते हैं, नट्स हैं, दाने जो होते हैं, मूंगफली है, काजू है, बादाम है, उनमें काफ़ी प्रोटीन होता है। बीन्स जैसे कि राजमा है या और दूसरे बीन्स हैं, तो इसमें काफ़ी प्रोटीन होता है। और लेंटिल्स और पल्सेस, दालें जो हमारी होती हैं, या चने, चिकपीस वगैरह, इनमें काफ़ी प्रोटीन होता है। प्रोटीन वाले जो खाने होते हैं आमतौर पर उसके प्रोटीन के साथ उसमें काफ़ी विटामिन भी होते हैं, विटामिन बी वगैरह, वो भी बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। इसमें भी ये बात बहुत ज़रूरी देखनी है कि इसके साथ और क्या है, या तो नेचुरली इसके साथ क्या है, या आप इसमें क्या डाल रहे हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर प्रोटीन हम मीट से ले रहे हैं, तो उसमें अगर रेड मीट है, लैम्ब का मीट है, या चिकन का मीट हम खा रहे हैं, तो उसमें जो लेग वाला हिस्सा है, जो मोर रेड डार्क मीट है, उसमें फैट काफ़ी ज़्यादा होता है, तो वो हमें अवॉइड करना चाहिए। और लीन मीट, बिना फैट का मीट हमें लेना चाहिए अगर हम मीट खा रहे हैं तो। और फिर आप बनाते कैसे हैं उसको, ये भी बहुत ज़रूरी है। तो आप लेके तो चिकन आए जिसमें बिल्कुल भी फैट नहीं है, आपने वहाँ खड़े होकर सारा फैट हटवा दिया है बुचर के यहाँ। आप घर में आकर लेकिन आप उसे देसी घी में खूब तल कर बना रहे हैं, या उसमें खूब तड़के लग रहे हैं, तो जाहिर है कि वो फिर उतना फैट आपके लिए अच्छा नहीं है, तो वो एक अच्छी चीज़ को आप और ख़राब कर रहे हैं। तो हम कोशिश करें कि हेल्दी फूड के लिए कि अगर हम ये मीट वगैरह ले रहे हैं या फ़िश ले रहे हैं, तो उसे हम ग्रिल कर लें, पोच कर लें, बेक कर लें, बजाय उसके कि उसे फ्राई करें, तो वो हमारे लिए बेटर होगा। फ़िश में मैंने बताया पहले भी कि ऑयली फ़िश जो होती हैं, जैसे कि हेरिंग्स हैं, सार्डिन्स हैं, मैकरल हैं, सालमन है, फ्रेश ट्यूना है, पिलचट्स वगैरह तो खैर कम खाते हैं, एंचोवीज़ हैं, तो इनमें जो है जो ऑयल होता है वो बहुत अच्छा होता है। ये फैटी फ़िश हमारे लिए अच्छी होती है, ये हमें ज़रूर खानी चाहिए। प्रोटीन में हम लोग कहते हैं कि हमें कंबाइन करना चाहिए फूड। इस खास तौर पर अगर आप वेजिटेरियन हैं, अगर आप वेजिटेरियन हैं और आप एक ही तरह का प्रोटीन खा रहे हैं, जैसे कि आपने सिर्फ अगर दाल खाई, तो उसमें वेजिटेरियन प्रोटीन्स में जो प्रोटीन कई डिफरेंट तरह के होते हैं, डिफरेंट अमीनो एसिड्स होते हैं, डिफरेंट ग्रुप्स होते हैं, वो हर प्रोटीन में, हर वेजिटेरियन फूड में बैलेंस नहीं होते हैं। इसलिए जो वेजिटेरियन है उन्हें प्रोटीन को कंबाइन करके खाना चाहिए, जिसे हम लोग आमतौर की भाषा में, हज़ारों साल से ये, हमें भले ही इसके पीछे की साइंटिफिक थ्योरी ना पता रही हो, लेकिन ये फैक्ट हर कल्चर में, इंडिया में भी और यहाँ पर भी हमें पता है। तो हम लोग जैसे कहते हैं दाल रोटी खानी चाहिए, तो या खिचड़ी है, तो उसमें आपने चावल भी ले लिया, उसमें भी प्रोटीन है और कार्बोहाइड्रेट भी है, और आपने दाल भी डाल ली, तो जो प्रोटीन की कमियाँ दाल में हैं वो चावल से पूरी हो जाएंगी या गेहूँ से पूरी हो जाएंगी। या यहाँ पर हम लोग बेक बीन्स और टोस्ट खाते हैं, तो उसका भी मकसद यही है। दाल और चावल खाते हैं या दाल और रोटी खाते हैं, फिर अगर यहाँ पर हम बेक पोटैटो खाते हैं तो उसके ऊपर हम चीज़ डाल लेते हैं, या उसके ऊपर हम बेक बीन्स डाल लेते हैं, वो भी इसीलिए कि जो सिर्फ आलू की कमियां हैं प्रोटीन्स में और या बेक बीन्स में, तो एक दूसरे से पूरी हो जाती है। या हम दूध के साथ सीरियल खाते हैं, राइस पुडिंग बनाकर या खीर बनाकर, तो वो भी, उसका भी यही मकसद है कि उसमें जो कमियां हैं वो दूसरे से पूरी हो जाती हैं, तो इसको बैलेंसिंग कहते हैं। रेड मीट और प्रोसेस्ड मीट की बात अगर हम एक बार फिर करें, तो प्रोसेस्ड मीट खास तौर पर वो है जो फैक्ट्रियों में बना हुआ है, जैसे मीट को उन्होंने बिल्कुल कीमा बना दिया है, पीस दिया है और फिर उसकी चीज़ें बन रही हैं, वो न्यूट्रिशनली बहुत पुअर होता है। और रेड मीट जो है, बीफ है या पोर्क है या लैम्ब है,
वो उतना हेल्दी नहीं है जितना कि वाइट मीट जो होता है, जैसे चिकन है या टर्की है, वो होता है सिंपली इसलिए कि उसमें फैट बहुत ज़्यादा होता है। प्रोसेस्ड मीट जो सॉसेजेस हैं या इस तरह का बना हुआ जो खाना जो पैकेज में हम लाते हैं, उसको होने से ये भी इधर कुछ रिसर्च है कि बाउल कैंसर का भी रिस्क काफ़ी रहता है उससे, तो वो हमें कम खाना चाहिए। फैट की बात बहुत ज़्यादा आज नहीं हो पाई, तो वक्त कम है, मैं बहुत शॉर्ट में बताना चाहूँगा कि फैट हम लोग हमेशा से मानते आए हैं कि फ़ैट एक बुरी चीज़ है, तो इसकी अति बुरी चीज़ है, इसकी एक्सेस बुरी चीज़ है। अगर आप मॉडरेशन में थोड़ा फैट लेकर खाएंगे तो वो होना चाहिए डाइट में, लेकिन वो अपने आप ही मिल जाता है आमतौर पर खाने में हमें। तो ऊपर से जो हम फैट डाल रहे हैं, घी है, मक्खन है, क्रीम है, ऑयल है, ये सब हमें बहुत कम डालना है। तो हम लोग जहाँ तक हो सके खाने को फ्राई ना करें, उसे ग्रिल करें, बेक करें, बारबेक्यू करें। अगर फ्राई करते हैं तो हम अनसैचुरेटेड पहले, देसी घी और मक्खन उतना अच्छा नहीं है, और जो वेजिटेबल ऑयल्स हैं, सनफ्लावर ऑयल है, ऑलिव ऑयल है, वो बेटर है। जितना ऑयल हो सके निकाल लें, बनाने के बाद संभव हो तो उसे हटा लें। मीट लें तो ऐसा लें जिसमें फ़ैट बहुत ज़्यादा ना हो। लो फैट स्प्रेड्स हैं जो जिनमें परसेंटेज फ़ैट की कम होती, तो बजाय मक्खन ब्रेड पर लगाने के अगर आप स्प्रेड लगाएं फ्लोरा या इस तरह की दूसरे जो होते हैं जिनमें फ़ैट कम होता है, वो लें। अगर आप चीज़ ले रहे हैं, मिल्क ले रहे हैं, दही ले रहे हैं, तो देखें कि उसमें फ़ैट कम हो, लो फैट वाली लें। क्रीम का इस्तेमाल कम करें, लो फैट की क्रीम को यूज़ करें, लो फैट योगर्ट को करें। और बहुत क्विकली मैं एक दो चीज़ें छोटी छोटी और बता दूं कि एक तो हमें शुगर के ऊपर कंट्रोल रखना है। शुगर बहुत हेल्दी नहीं है, तो जो भी खाने में अपनी जो मिठास है, जो शुगर है कार्बोहाइड्रेट्स में है, वो तो है, लेकिन ऊपर से जो हम शुगर डाल रहे हैं, चीनी है, चाय में डालें या कॉफ़ी में या सुबह दूध में डालते हैं, उसे हम कम कर दें। अगर हम फ्रूट की जगह शुगर की जगह फ्रूट डाल के उससे मीठा करें अपनी किसी चीज़ को, तो वो बेटर रहेगा। ड्रिंक्स जब आप लें, अगर पीना ही है आपको तो आप शुगर फ्री लें। बच्चों की खास तौर पर आदत डालें कि बचपन से ही उन्हें बहुत ज़्यादा ड्रिंक्स और जूस की आदत मत डालें, और जब वो पीने के लिए कुछ मांगें तो उन्हें दूध या पानी ही ज़्यादा दें ताकि उनकी आदत पड़े। चॉकलेट्स और स्वीट्स वगैरह हैं वो कभी कभी खाएं, बहुत ज़्यादा मत खाएं। सॉल्ट 6 ग्राम मैंने बताया कि हमें खाना चाहिए एक दिन में, उससे ज़्यादा नमक नुकसान करता है, तो आप नमक कम डालें। खाने को स्वादिष्ट बनाने के लिए उसमें हर्ब्स और स्पाइसेस, दूसरे मसाले जो हैं वो ज़्यादा डाले जा सकते हैं। आप खाने में ऊपर से टेबल सॉल्ट का इस्तेमाल मत करें, तो सलाद के ऊपर या रायते के ऊपर और ऊपर से नमक मत छिड़कें, जितना उसमें है वही खाएं। अगर आप प्रोसेस्ड फूड लेते हैं तो नो एडेड सॉल्ट वाला लें, और ख़ास तौर पर ये जो प्रोसेस्ड फूड बने बनाए सूप्स या बने बनाए खाने, टेक अवेज वगैरह हैं, उसमें बहुत ज़्यादा सॉल्ट होता है, नमक होता है, उसका ध्यान दें। और एक सबसे बड़ी बात यह है कि खाना तो आपने देख लिया कि ये लो फैट है या क्या है, वो तो है इम्पोर्टेंट, और बहुत इम्पोर्टेंट ये भी है कि पोर्शन साइज कितना है, तो आप खा कितना रहे हैं। तो अगर आपने कहा कि नहीं ये तो बहुत हेल्दी है, बहुत अच्छा है, ये तो मैं अब 10 डिब्बे खाऊंगा क्योंकि बहुत अच्छा है ना, तो वो भी है, तो पोर्शन साइज भी आपको देखना है। तो जो अगर आपका पेट नहीं भरता है तो आप ऐसी चीज़ें लें जिसमें कैलोरी कम होती है, वेजिटेबल्स हैं, सैलेड हैं, तो उससे अपना पेट भरने की ज़्यादा कोशिश करें, बजाय इसके कि अगर क्रिस्प है तो हम क्रिस्प से पेट भरें। अगर हम क्रिस्प से या ब्रेड से पेट भरेंगे तो जाहिर है कि बहुत ज़्यादा कैलोरीज खाएंगे, बहुत ज़्यादा अनहेल्दी। और क्रिस्प से तो पेट भरता भी नहीं, लेकिन जायका एक ऐसी चीज़ है, कई बार पेट भर जाता है लेकिन नीयत नहीं भरती। जी, तो ये है। और बहुत शॉर्ट में अल्कोहल के ऊपर हम लोग तो पहले डिस्कशन कर चुके हैं पूरा प्रोग्राम, लेकिन अल्कोहल 14 यूनिट एक हफ्ते में, उससे ज़्यादा नहीं, और जितनी कम हो उतना अच्छा है। वाइन अगर आप थोड़ी सी पीते हैं दिन में 1 गिलास तक, तो वो माना जाता है कि शायद अच्छी है, खासतौर पर रेड वाइन, लेकिन बाकी ड्रिंक्स जितनी कम हो उतना अच्छा है। और अब हमारे पास आखिरी 2 मिनट जो हैं उसमें अगर हम राउंड ऑफ करें, हमने कितनी बात की, या फिर कोई जानकारी जो अभी बाकी है, क्योंकि ये एक ऐसा विषय मैं समझती हूँ जिसके लिए 3-4 प्रोग्राम भी कम पड़ेंगे। जी, ये तो इन डाइट के ऊपर तो हम लोग घंटों बात कर सकते हैं अंबर जी, लेकिन मेन मकसद डाइट का, जैसे कि आपने पहले भी पॉइंट आउट किया, मैं फिर कहना चाहूँगा कि हेल्दी डाइट का मतलब ये नहीं है सिर्फ कि हमारा वजन ना बढ़े, वो एक हिस्सा है, लेकिन अगर आप हेल्दी बैलेंस डाइट खाते हैं, फैट को कम रखते हैं, जो स्टार्ची फूड है, कार्बोहाइड्रेट्स, फास्ट, जिनका हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, जिनसे तेज़ी से एनर्जी आती है, चीनी वाली जो चीज़ें हैं वो कम खाते हैं, और खाने में ये देखते हैं कि
उसमें जो उसका ओरिजिनल है उसके अलावा हम ऊपर से क्या डाल रहे हैं, उसमें कितना नमक डाल रहे हैं या कितनी चीनी डाल रहे हैं या कितना फैट घी तेल ऊपर से डाल रहे हैं, उसका ध्यान रखें। तो इससे ना सिर्फ वजन हमारा कंट्रोल रहेगा बल्कि हमें कई तरह के कैंसर भी कम होने की उम्मीद है, हार्ट अटैक, हाई ब्लड प्रेशर, स्ट्रोक और डायबिटीज़, ये सब कम हो सकते हैं। तो इसके अलावा बस इतना ही कहना चाहेंगे, क्योंकि एक बार फिर से ये कह दूं कि सवाल हमारे पास पहुंचे हैं लेकिन अलग विषयों पर पहुंचे हैं, इसलिए ये या तो मुझे आपको फॉरवर्ड करने पड़ेंगे। जी, आप भेज दें, मैं अगले प्रोग्राम में उसका जवाब देने की कोशिश करूँगा। और दूसरी चीज़ जो है, डायरेक्ट आपको अगर श्रोता ईमेल कर लें तो वो आसान है, क्योंकि चलते प्रोग्राम में मेरे लिए इनको फॉरवर्ड करने का मतलब है कि मैं अलग से समय निकालूं। तो श्रोता को याद दिला दें, health@sabrsradio.com, ये जो है डॉक्टर साहब को आपका ईमेल डायरेक्ट पहुंच जाएगा। और हमारे वो श्रोता जो ईमेल नहीं करते हैं, जिनका कहना है कि वो ईमेल नहीं कर पाते हैं, आप डायरेक्ट जो है डॉक्टर साहब को ख़त लिख सकते हैं। सबरस रेडियो 63 मेल्टन रोड, लेस्टर, LE4 6PN। और ख़त पर जो है अगर आप लिखते हैं डॉक्टर राजीव वाधवा, या फिर अगर आप मेरा नाम लिखते हैं या हेल्थ मैटर्स लिखते हैं, मिड मॉर्निंग शो हेल्थ मैटर्स, तो भी ये ख़त जो है हम जस्ट करते हैं डॉक्टर साहब